खाना खाने के लिए आए हैं अभी। सब लोग आ गए हैं यहाँ पे। ठंडा सब लोग आए हैं, हम लोग आए हैं यहाँ पे अभी सिर्फ खाने की ज़रूरत है। खाने की ज़रूरत है, खाना आया नहीं है अभी। तो खाना आने के बाद हम लोग खाएंगे आराम से। अभी थोड़ा रुको, खाना आने के बाद मैं दिखाऊंगा क्या क्या खाने को लेके आए हैं हम लोग। खाना खा रहे हैं, देखो रोटी ये खत्म हो गया। ये देखो ये वाला किसी ना बोलूँगा अभी सब खत्म हो गया खाना। तो एक आइटम और मंगाया है, जो खाने के बाद हम लोग खत्म करेंगे। बाय। हाँ, हम लोग अभी अभी कितना बजा? अभी बज गए हैं 5:45। अभी हो गया है 5:45। तो हम लोग अभी हम लोग मैं उठ गया हूँ, गुड्डू नहीं उठा है अभी, रेंडू भी उठ गया है। ये लोग अभी सोया हुआ है, सब लोग गुड मॉर्निंग। सब लोग सोया हुआ है। और लोग थोड़ी देर के बाद सवेरा होगा तो हम लोग बाहर जाएंगे आराम से घूमने के लिए। सनराइज होने वाला है, सनराइज होने वाला है। मैं आप लोगों को आराम से दिखाऊंगा। अभी ये बहुत थोड़ी देर लगेगा शायद सनराइज होने में, तो थोड़ी देर रुक जाते। थोड़ा सा दिखा सूरज आप देख सकते हो, वहाँ से थोड़ा निकला है बाहर। हाय गाइस आज सुबह मॉर्निंग गेलेंपू में अभी दिखाता हूँ कहाँ पे हूँ, हम लोग कहाँ पे हैं। वे टू माउखला पिकनिक प्लेस। माउखला पिकनिक प्लेस है, उल्टा दिख रहा है आप लोगों को, लेकिन माउखला पिकनिक प्लेस यही है। तो हम लोग है यहाँ पे, और कल यहाँ इस होटल में इस लॉज में हम रुके थे यहाँ पे, और यहाँ पे बहुत नज़दीक पड़ता है तो इसलिए हम लोग यहाँ पे होटल। और सर ने बहुत हेल्प भी किया हम लोगों को। अब बोलिए अभी तो क्या मिलेगा यार, 6 बज गए। ट्री रॉक विला, शानदार विला है, शानदार मतलब शानदार होटल है। और मज़ा आने वाला है आज दिन पूरा दिन सही है। और मज़ा आया। बाइक का हालत पूरा ख़राब हो चुका है, पूरा गंदा है बाइक, पूरा गंदा हो चुका है, धूल मिट्टी जम गया है पूरा। That is our room, and ये हमने खाना खाया, ये वही है ऐसे ही। चलो अभी सोते हैं, थोड़ा आराम करते हैं, उसके बाद देखते हैं क्या होता है। ओह